जी वीवर्स, गर्मी अपने अरूज पर है, खत्म होने का नाम नहीं ले रही। हमने कीमतें बहुत ही कम कर दी हुई हैं। डीसी इन्वर्टर का स्टॉक हमारे पास अवेलेबल है जो कि बहुत ही मुनासिब कीमत में गैस पाइप के साथ आपको मिलेगा। लाहौर के अंदर डिलीवरी आपको फ्री मिलेगी। इसके साथ साथ हमारे पास एनर्जी सेवर एसी का स्टॉक भी अवेलेबल है जो कि आपको मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 35,000 में। एसी आपको मिलने जा रहा है आपके घर में। आप ऑनलाइन डिलीवर भी करवा सकते हैं। नंबर नोट कर लें 03009438 268। इस नंबर पर रब्ता करें, आपको मुकम्मल डिटेल्स मिल जाएंगी।